हेलो फ्रेंड्स, आज हम पहुंचे हैं इंदौर के सिरपुर तालाब। इसे छोटा सिरपुर तालाब भी कहा जाता है। यह तालाब इंदौर के पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है। यह एक मानव निर्मित तालाब है जिसका निर्माण होलकर काल में होलकर शासकों ने किया था। दरअसल उस वक्त जलापूर्ति को ध्यान में रखते हुए इसे बनाया गया था। यह लगभग 700 एकड़ जमीन पर फैला हुआ है। यहाँ की खास बात यह है कि यहाँ प्रवासी पक्षियों का काफी बड़ी संख्या में आना होता है। लगभग 25,000 प्रजातियों के पक्षी यहाँ देखने को मिलते हैं। यहाँ का नजारा भी प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर है।